आज फिर से स्वागत है आपके चैनल में कार इसी मैकेनिक फरीदाबाद में। तो मैं आपका चरण सिंह। वीडियो को फ्रेंड्स स्किप ना करें, लास्ट तक ज़रूर देखें। आज इसमें आपको बताने वाला हूँ बहुत ही अहम चीज़ जो गाड़ी के अंदर बन जाती है और उसको हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं। दरवाज़ों का जो साउंड होता है, जब हम दरवाज़ा खोलते हैं उसके अंदर एक घर्षण बन जाता है जिसकी आवाज़ चैं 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 बहुत ज़्यादा आती है। उसको कैसे दूर करेंगे फ्रेंड्स, उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो जो गाड़ियाँ कम यूज हो जाती हैं, ज़्यादा चलती नहीं हैं, सिर्फ उसका एक ही पैसेंजर वाली गाड़ी चलती है, आप एक सवारी चलती है तो सिर्फ, और दूसरे डोर्स नहीं खुलते, उसके कारण क्या बन जाती है, उन दरवाज़ों के अंदर आवाज़ बन जाती है। वो मैं आपको आवाज़ भी सुनाऊँगा। तो उसका समाधान क्या है, जब हम गाड़ी सर्विस पे देते हैं तो फ्रेंड्स उस समय कई बार मैकेनिक उसको चीज़ को चेक नहीं करते, तो आप घर पे भी उसको कर सकते हैं। उसका सिंपल सा लॉजिक है, कुछ करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि दरवाजे की जो हिंदी में उसको बोला जाए तो उसको बोलते हैं हम खैंच। तो वो सूख जाने से क्या होता है, दरवाजे के अंदर चैं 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 की आवाज़ आने लग जाती है और दरवाज़ा हम खोलते हैं गाड़ी का गेट तो बहुत ही भारीपन आ जाता है। तो उसको दिखाने वाला हूँ वो कैसे वो सही कर सकते हैं हम। तो आपको प्रैक्टिकल जो जो आवाज़ आ रही है वो भी आपको सुनाऊंगा, और जब वो रिमूव हो जाएगी तो भी आपको सुनाऊंगा। आप खुद ही समझ जाएंगे कि ये काम मात्र चुटकियों का काम है, आप खुद भी कर सकते हो उस काम को। तो ये साउंड ज़्यादा दिक्कत नहीं देता, मतलब करने में और सुनने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आती है, क्योंकि हम गाड़ी का दरवाज़ा जब खोलते हैं, गेट खोलते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा चैं चैं की नॉइज़ होती है, बहुत ही इरिटेट करती है ये आवाज़। तो उसके लिए हमें मात्र 5 मिनट का काम करना, और वो जो नॉइज़ और साउंड जो आ रहा है चैं चैं का, वो 5 मिनट के अंदर बिल्कुल रिमूव हो जाएगा। तो वीडियो में जुड़े रहें, मैं आपको दिखाने वाला हूँ फ्रेंड्स। ये फ्रेंड्स आप आवाज़ सुन रहे हैं ना, ये आवाज़ जब आने लगती है जब ये इस जो रोड होती है इसमें हम ग्रीसिंग नहीं करते, तो ये ड्राई चलती है। ड्राई चलने के बाद इसके अंदर आवाज़ बनने लग जाती है, जैसे कि आप मेरे को दोबारा फिर सुनो। ये डोर को हम कैसे सेट करेंगे, इसकी साउंड जो कैसे ख़त्म करेंगे, वीडियो में फ्रेंड्स जुड़े रहें। ये देखिए फ्रेंड्स, जो पहले साउंड आ रहा था इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा साउंड आ रहा था, अब ये साउंड देखिए ये कैसे रिमूव हो गया। ये प्रॉब्लम आती है कार में जब हम क्या करते हैं, इसको चलाते रहते हैं और इसकी ऑयलिंग नहीं करवाते। ना ऑयलिंग करवाने का कारण ये होता है फ्रेंड्स, अगर हम इनमें इसमें ऑयलिंग टाइमली होती है हर सर्विस पे तो फिर आवाज़ नहीं आती। इसके कारण ये जो चीज़ ये खैंच बोलते हैं इसको हम हिंदी में, तो ये खैंच ख़राब हो जाती है अगर हम इसको टाइमली काम नहीं कराएंगे, क्योंकि इससे दरवाज़ा जो होता है, गेट होता है, वो फंस जाता है। ये देखिए आपके सामने कितनी आवाज़ आ रही थी, चैं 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 की आवाज़, तो ये देखिए कैसे रिमूव हो गई है। ये देखिए कितनी ज़्यादा साउंड थी इसके अंदर और बिल्कुल अब स्मूथ हो गई है। अब ये दरवाज़ा तो थोड़ा टाइट चल रहा है, अब हम इसको वॉशिंग करवा के फिर इसकी क्लीनिंग करके ना, फिर ये जो कब्जे होते हैं इनमें ऑयल डालेंगे तो बिल्कुल साउंड जो है डेड हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा और बिल्कुल दरवाज़ा नए की तरह बन जाएगा।
तो ये कार के अंदर ये काम होने से कोई साउंड नहीं रहता, ये ग्रीसिंग होती रहनी चाहिए दरवाजे की।